प्यार भरी सत श्री अकाल आदाब नमस्ते, मैं थोड़ा जस्सी सिंह लायलपुरी। जिदा कि असी वक् वक् विषयों पर गल करते हैं, अच्छ असी लाहौर के फाउंटेन हाउस के आए हैं और इतने जोड़े साढ़े प्यारे प्यारे गुगलू मुगलू लाडले जे जड़े पेशेंट है ने, असी उन्होंने गल करा और उन्होंने असी ईद मना आए हैं और लोगों ने इन्ना क सोना इतने प्रबंध किया है। लोगों ने जानवर भी इतने देखे है, जिदा बकरे भेडा ऊंट अपना और वैड़े भी दे गए है इन लोगों की खुशियां ली और इसी इतने गल करा और इतने की असी जी इंतजामिया हैगी उन्होंने भी गल करा कि तुम एडे वधिया ढंग के नाल इतने किदा प्रो चलाते है या पेशेंट जोड़े है इन्हों का किमें इलाज करते हो। और एक मेरी तुहाडे अगे हाथ जोड़ के बेनती हैगी है कि इन लोगों को बहुत प्यार करया करो, इन्हों जिनी जकात हैगी है इस दारिया दया करो ताकि इन लोगों का बड़े ही प्यार दे नाल और सत्कार दे नाल इन्हों का ट्रीटमेंट होवे और ये बहुत ज़्यादा खुश रहन और इन्हां नूं इन्ना कु प्यार करो, इन्हां नूं छोटे छोटे गिफ्ट दिया करो ताकि ये भी ईद दीआं खुशियां दे विच साडे नाल रहन। हुंदे ये भी नॉर्मल इंसान हैगे ने लेकिन किस कोई साइकोलॉजिकली तौर पर कोई प्रॉब्लम हो जाती है जिहदे कारण ये इस तरह हो जाते हैं। आओ आपां गल करते हैगे हां जी। हाँ जी, अस्सलाम वालेकुम। वालेकुम अस्सलाम, की हाल आ? अलहम्दुलिल्लाह। पंजाबी आउंदी बोलणी? आउंदी है। अच्छा, इत्थे किद्दां आए हो तुसीं? ਇੱਦਾਂ ਮੈਂ ਸਰ ਆਇਆ, ਮੈਂ ਨਾ ਐਚ ਪੁਲਿਸ ਮੁਲਾਜ਼ਮ ਹਾਂ ਐਜ਼ ਆ ਕਾਂਸਟੇਬਲ। ਅੱਛਾ ਜੀ। ਮੈਂ ਨਾ ਐਚ ਬੀ ਐਲ ਪਰਸਨਲ ਲੋਨ ਘਰ ਦੱਸੇ ਬਗੈਰ ਲੈ ਲਿਆ। ਕਿੰਨਾ? ਆਪਣੀ ਐਚ ਪੀ ਐਲ ਮੋਬਾਈਲ ਐਪ ਦੇ ਜ਼ਰੀਏ। ਅੱਛਾ, ਕਿੰਨਾ? 1,70,000। ਓਏ ਬਸ ਬਸ, ਤੇ 1,70,000 ਦਾ ਕੀਤਾ ਕੀ? ਅੱਲਾ ਦੀ ਰਾਹ 'ਚ ਖਰਚ ਕੀਤੇ, ਗਰੀਬ ਮਜ਼ਦੂਰ ਬੱਚੇ ਜਿਹੜੇ ਭੀਖ ਮੰਗਦੇ ਸਨ ਉਹਨਾਂ ਨੂੰ ਖਾਣੇ ਖੁਆਏ, ਪੈਸੇ ਦਿੱਤੇ ਉਹਨਾਂ ਨੂੰ। ਇਹ ਯਾਰ ਤੇਰਾ ਨਾਂ ਕੀ ਹੈਗਾ ਵਾ? ਸ਼ਹਿਰਯਾਰ। ਸ਼ਹਿਰਯਾਰ, ਇਹ ਤੂੰ ਬੜਾ ਚੰਗਾ ਕੰਮ ਕੀਤਾ ਹੈਗਾ। ਤੇ ਆਪਣੇ ਉੱਤੇ ਵੀ ਲੈ ਖੁਰਾਕ ਖਾਧੀ ਮੈਨੂੰ। ਮੈਂ ਕੀ ਖਾਧਾ? ਮੈਂ ਮਟਨ ਕੜਾਈ ਖਾਧੀ। ਹਾਏ ਹਾਏ ਹਾਏ, ਵਾਹ ਜੀ ਵਾਹ। ਮਟਨ, ਫਰੂਟ ਖਾਧੇ। ਹਾਏ ਹਾਏ, ਫਲਾਂ ਦੇ ਜੂਸ ਖਾਧੇ। ਹਾਏ ਹਾਏ, ਪੀਤੇ ਉਹ ਐਂਜੀ। ਮੈਂ ਖਾ ਪੀ ਗਿਆ ਪੈਸੇ। ਤੂੰ ਹੁਣ ਪੈਸੇ ਘਰ ਵਾਲੇ ਦੇਣ ਦੇ ਨੇ? ਨਹੀਂ, ਮੇਰੀ ਤਨਖਾਹ ਤੋਂ ਹੀ ਇੱਥੇ ਲੱਗ ਰਹੇ ਨੇ। ਅੱਛਾ, ਜਿਹੜੀ ਪੁਲਿਸ ਦੀ ਨੌਕਰੀ ਕਰਦਾ ਸੀ ਉਹਦਾ ਕੀ ਬਣਿਆ? ਉਹ ਉਹਨਾਂ ਨੂੰ ਪਤਾ ਮੈਂ ਇੱਥੇ ਦਾਖਲ ਹਾਂ। ਅੱਛਾ, ਹਾਂ, ਤਾਂ ਕੁਝ ਨਹੀਂ ਕਹਿੰਦੇ ਹੈਗੇ? ਉਹਨਾਂ ਨੂੰ ਪਤਾ ਬਿਮਾਰ ਬੰਦਾ ਹੈਗਾ। ਬਿਮਾਰ ਕਦੋਂ? ਤੂੰ ਚੰਗਾ ਭਲਾ ਹੈਗਾ ਵਾ ਯਾਰ। ਉਹ ਘਰ ਵਾਲਿਆਂ ਨੇ ਸ਼ੋਅ ਕੀਤਾ ਹੋਇਆ। ਇੰਨਾ ਸੋਹਣਾ ਬੰਦਾ ਵੇ ਤੂੰ, ਇੰਨਾ ਵਧੀਆ ਹੈਗਾ ਵੇ ਤੂੰ, ਬਿਮਾਰ ਨਹੀਂ ਹੈਗਾ ਤੂੰ, ਚੰਗਾ ਭਲਾ ਵੇ। ਘਰ ਵਾਲਿਆਂ ਨੇ ਸ਼ੋਅ ਕੀਤਾ ਹੋਇਆ। ਅੱਛਾ, ਸ਼ੋਅ ਕੀਤਾ ਕਿ ਪੈਸੇ ਨਾ ਦੇਣੇ ਪੈਣ? ਹਾਂ, ਸਮਝਿਆ ਕਰ ਫਿਰ। ਵਾਹ ਜੀ ਵਾਹ ਵਾਹ ਵਾਹ। ਇਹ ਸ਼ਹਿਰਯਾਰ ਸਾਹਿਬ ਸਨ ਸਾਡੇ ਨਾਲ, ਹੁਣ ਅਸੀਂ ਗੱਲ ਕਰਦੇ ਅੱਗੇ ਜਾ ਕੇ, ਅਸੀਂ ਹੋਰ ਵੀ ਇਸ ਤਰ੍ਹਾਂ ਦੇ ਵੀਰਾਂ ਦੇ ਨਾਲ ਮਿਲਦੇ ਹੈਗੇ ਆ ਪਿਆਰ। ਹਾਂਜੀ ਹਾਂਜੀ, ਘਰ ਜਾਣਾ ਚਾਹੁੰਦਾ ਈਦ ਤੇ, ਮੇਰੀ ਈਦ ਘਰ ਹੋਣੀ ਚਾਹੀਦੀ, ਮੇਰੀ ਰਿਕੁਐਸਟ ਹੈ। ਅੱਛਾ ਜੀ, ਘਰ ਵਾਲਿਆਂ ਨਾਲ ਵੀ, ਤੁਹਾਡੇ ਨਾਲ ਵੀ, ਫਾਊਂਟਨ ਹਾਊਸ ਵਾਲਿਆਂ ਨਾਲ। ਅੱਛਾ ਜੀ, ਅੱਛਾ, ਮੇਰੀ ਈਦ ਤੇ ਘਰ ਭੇਜ ਦੇਣ ਮੈਨੂੰ। ਠੀਕ ਹੈ ਜੀ, ਮੈਂ ਜ਼ਿਆਦਾ ਦੇਰ ਇੱਥੇ ਰਹਿ ਨਹੀਂ ਸਕਦਾ, ਮੈਂ ਬਹੁਤ ਪਰੇਸ਼ਾਨ ਹੋ ਗਿਆ। ਅੱਛਾ ਜੀ, ਮੈਂ ਇੱਥੇ ਇੱਕ ਮੈਸੇਜ ਦੇਣਾ ਚਾਹੁੰਦਾ ਹੈਗਾ ਵਾਂ। ਮੈਸੇਜ ਇਹ ਹੈਗਾ ਵੇ ਕਿ ਇਹ ਲੋਕਾਂ ਦਾ ਨਾ ਇਲਾਜ ਹੋ ਜਾਂਦਾ ਹੈਗਾ ਲੇਕਿਨ ਘਰਾਂ ਵਾਲੇ ਇਹਨਾਂ ਨੂੰ 6-6 ਮਹੀਨੇ ਸਾਲ ਸਾਲ ਇੱਥੋਂ ਨਹੀਂ ਖੜ੍ਹਦੇ ਹੈਗੇ ਅਤੇ ਸਾਡੀ ਤਾਂ ਉਹਨਾਂ ਅੱਗੇ ਪਰਜ਼ੋਰ ਅਪੀਲ ਕੀਤੀ ਜਾਂਦੀ ਹੈਗੀ, ਹੱਥ ਜੋੜ ਕੇ ਬੇਨਤੀ ਕੀਤੀ ਜਾਂਦੀ, ਰਿਕੁਐਸਟ ਕੀਤੀ ਜਾਂਦੀ ਹੈਗੀ ਹੈ ਕਿ ਜਦੋਂ ਤੁਹਾਡੇ ਪੇਸ਼ੈਂਟ ਦਾ ਇਲਾਜ ਹੋ ਜਾਵੇ ਔਰ ਤੁਸੀਂ ਪਲੀਜ਼ ਉਹਨੂੰ ਆਪਣੇ ਘਰ ਲੈ ਜਾਓ ਔਰ ਉਹਨੂੰ ਐਡੇ ਕੁ ਸੋਹਣੇ ਢੰਗ ਦੇ ਨਾਲ ਵਧੀਆ ਟ੍ਰੀਟਮੈਂਟ ਦਿਵੋ, ਆਪਣੇ ਨਾਲ ਉਹਨਾਂ ਨੂੰ ਫੈਮਿਲੀ ਮੈਂਬਰ ਸਮਝੋ ਔਰ ਜਿਸ ਤਰ੍ਹਾਂ ਦੀ ਵੀ ਕੋਈ ਪ੍ਰੋਬਲਮ, ਸਾਈਕੋਲੋਜੀਕਲੀ ਪ੍ਰੋਬਲਮ ਹੁੰਦੀ ਹੈ ਉਹਨੂੰ ਦਫਾ ਦੂਰ ਕਰਕੇ ਇਹਨਾਂ ਨੂੰ ਜਿੰਨਾ ਪਿਆਰ ਦਿਓਗੇ ਉਨੀ ਛੇਤੀ ਆਪਣਾ ਇਹ ਠੀਕ ਹੋਣਗੇ ਔਰ ਸਰਕਾਰਾਂ ਦੇ ਉੱਤੇ ਜਾਂ ਜਿਹੜੇ ਇਸ ਤਰ੍ਹਾਂ ਦੇ ਅਦਾਰੇ ਹੈਗੇ ਨੇ ਉਹਨਾਂ ਦੇ ਉੱਤੇ ਜ਼ਿਆਦਾ ਬੋਝ ਨਾ ਪਾਓ ਔਰ ਜੋ ਡਾਕਟਰ ਸਾਹਿਬਾਨ ਕਹਿੰਦੇ ਹੈਗੇ ਨੇ ਜਾਂ ਜੋ ਇੱਥੇ ਦੀ ਇੱਥੇ ਇੰਤਜ਼ਾਮੀਆ ਕਹਿੰਦੀ ਹੈਗੀ ਹੈ, ਚੈੱਕਅਪ ਕਰਵਾ ਕੇ ਇਹਨਾਂ ਨੂੰ ਆਪਣੇ ਘਰ ਲੈ ਜਾਓ ਔਰ ਇਹ ਸਹੀ ਕਹਿਣ ਦੇ ਹੈਗੇ ਨੇ, ਇਹਨਾਂ ਦਾ ਦਿਲ ਕਰਦਾ ਆਪਣੇ ਪਰਿਵਾਰ ਦੇ ਵਿੱਚ, ਆਪਣੀ ਫੈਮਿਲੀ ਦੇ ਵਿੱਚ, ਆਪਣੇ ਰਿਸ਼ਤੇਦਾਰਾਂ ਦੇ ਵਿੱਚ ਈਦ ਮਨਾਉਣ 'ਤੇ, ਭੈਣ ਭਰਾਵਾਂ ਦੇ ਨਾਲ ਈਦ ਮਨਾਉਣ 'ਤੇ ਔਰ ਬਿਲਕੁਲ ਠੀਕ ਕਹਿ ਰਹੇ ਔਰ ਮੇਰੀ ਇਹੀ ਤੁਹਾਡੇ ਅੱਗੇ ਰਿਕੁਐਸਟ ਸੀ। ਇਸ ਵਕਤ ਅਸੀਂ ਫਾਊਂਟਨ ਹਾਊਸ ਦੇ ਵਿੱਚ ਬੈਠੇ ਹਾਂ ਔਰ ਐਡੀਸ਼ਨਲ ਐਮ ਐਸ ਡਾਕਟਰ ਨਮੀਸ਼ ਸਾਡੇ ਕੋਲ ਹੈਗੇ ਨੇ, ਅਸੀਂ ਉਹਨਾਂ ਨਾਲ ਗੱਲ ਕਰਦੇ ਹੈਗੇ ਹਾਂ। ਅਸਲਾਮ ਵਾਲੇਕੁਮ ਬਾਜੀ ਜੀ। ਅਸਲਾਮ ਵਾਲੇਕੁਮ, ਕੀ ਹਾਲ ਜੀ? ਠੀਕ ਠਾਕ, ਅੱਲਾ ਦਾ ਸ਼ੁਕਰ ਹੈ ਜੀ, ਤੁਸੀਂ ਸੁਣਾਓ। ਅੱਛਾ, ਕਿੰਨੀ ਦੇਰ ਹੋ ਗਈ ਇੱਥੇ ਡਿਊਟੀ ਕਰਦੇ ਆ? ਮੈਨੂੰ ਜੀ ਅਲਹਮਦੁਲਿਲਾ ਅੱਲਾ ਦੀ ਕਰਮ ਨਵਾਜ਼ੀ ਨਾਲ, ਮਿਹਰਬਾਨੀ ਨਾਲ, ਇੱਥੇ ਜੀ ਇਹਨਾਂ ਦੀ ਖਿਦਮਤ ਕਰਦੇ ਮੈਨੂੰ 18 ਸਾਲ ਹੋਏ ਨੇ। ਮਾਸ਼ਾਅੱਲਾ, ਉਦੋਂ ਤੁਸੀਂ ਆਪਣਾ ਹੁਣ ਵੀ ਯੰਗ ਹੈਗੇ, ਉਦੋਂ ਵੀ ਯੰਗ ਹੋਵੋਗੇ। ਬਸ ਅੱਲਾ ਦੀ ਮਿਹਰਬਾਨੀ ਹੈ ਜੀ ਔਰ ਇਹਨਾਂ ਦੀਆਂ ਦੁਆਵਾਂ ਨੇ ਜਿਸ ਵਜ੍ਹਾ ਨਾਲ ਅੱਲਾ ਪਾਕ ਨੇ। ਇਹ ਬੜੇ ਨਾ ਸਾਦੇ ਤੇ ਦਰਵੇਸ਼ ਕਿਸਮ ਦੇ ਲੋਕ ਹੁੰਦੇ ਨੇ ਆਪਣਾ ਔਰ ਅਜੀਬੋ ਗਰੀਬ ਔਰ ਤੁਸੀਂ ਇਹਨਾਂ ਨੂੰ ਟ੍ਰੀਟਮੈਂਟ ਕਰਦੇ ਹੋ, ਅੱਲਾ ਤਾਲਾ ਦੀ ਤੁਹਾਡੇ ਉੱਤੇ ਸਪੈਸ਼ਲ ਬਲੈਸਿੰਗ ਹੁੰਦੀ ਹੈ। ਬਸ ਬੜੀ ਮਿਹਰਬਾਨੀ ਸਰ। ਇਹ ਅਜੀਬੋ ਗਰੀਬ ਨਹੀਂ ਹੁੰਦੇ, ਸੋਰੀ ਮੈਂ ਤੁਹਾਡੀ ਇਸ ਗੱਲ ਨੂੰ ਥੋੜ੍ਹੀ ਜਿਹੀ ਕਰ ਰਹੀ, ਇਹ ਬੜੇ ਜੈਨੂਇਨ ਲੋਕ ਹੁੰਦੇ ਨੇ ਕਿਉਂਕਿ ਨਾ ਇਹਨਾਂ ਨੇ ਝੂਠ ਬੋਲਣਾ ਹੈ
ना इन्होंने कोई दुनियावी हेराफेरी करनी। ये बड़े जेन्यून अल्लाह के नेक फरिश्ते ने, इन्हों जो दिल दिमाग चाहिए कह दिता, और ये बड़े लविंग होंगे, बड़े लविंग, और अगर इन्होंने कोई थोड़ी जी भी नेकी कर जाए तो उस हमेशा याद रखते हैं, दुआवां च याद रखते हैं, दुआवां देंगे। बिल्कुल बिल्कुल। और तुहाडा 18 साल का जिंदगी का तजर्बा किस तरह इत्थे रहा? मेरा बेहतरीन रहा, बेहतरीन, क्योंकि इत्थे असीं अपनी ड्यूटी भी करते हैं और अल्लाह को दुआ है कि इस ड्यूटी नूं तू साडी इबादत च भी बदल दे। ये इबादत भी है, ड्यूटी भी है, और जिन्हां लोगों के नाल असीं काम कर रहे हैं इन्ने खूबसूरत लोग ने, और असल जिंदगी का ये एक सानू नक्शा दिखाते हैं कि ये जिंदगी है सर। अच्छा डॉक्टर साहब, मैं इतने देखा है वे कि इतने अंदर लोगों ने जानवर भी अपना बन्ने है, ऊँट बन्ने है, बैड़े बन्ने है, बकरे बन्ने है, उस बारे तुम की कह रहे हो? क्योंकि साडा अज का स्पैशल प्रोग्राम यह है वे कि असी फाउंटन हाउस के जाके जो अब नॉर्मल लोग है ये बड़े प्यारे ते मिठे ते सुभाले लोग होंगे ने, असी इन्हों ईद सैलीब्रेट करिए, ये बारे तुम की कहोगे? ये जानवर जी जो बन्ने ने मुखय्यर हजरात जड़े ने वो अपनी जी कुरबानी असी ईद उल अज़हा है तो कुरबानी घर च भी देनी करनी, लिहाजा एक प्यार है उन्होंने लोगों का मुखय्यर हजरात। असी सिख लोग कहते हैं अपना दसवंत कहते हैं जी, जी। इस तरह तुम लोग कहते हो अपना जकात जी वाले ना। जी नहीं जी, ये जकात नहीं, ये तो साडा एक त्यौहार है ना जी ईद का, जिस कुरबानी, ये कुरबानी है जिद जानवर कुरबान हों, गुजबा किया जाता है, और ये एक बड़ी साड़ी मजहबी सब एक दूसरा बड़ा वड्डा त्यौहार है। नहीं जो लोग डंगर दे के गए ने उन्होंने गल कर रहे हो? हाँ जी, वो नहीं जी, नहीं ये जकात च नहीं आता, वो अपनी कुरबानी बजाय अपने घर करन दे, वो फरीजा जड़ा है मजहबी फरीजा वो घर करन दे बजाय वो इत्थे कर रहे हैं, ताकि फाउंटन हाउस इत्थे दे जिहड़े मरीज ने, इर्द गिर्द होर लोग ने जिहड़े जरूरतमंद ने, ये गोश्त जरूरत दा उन्होंने पहुँचे, यानी वो खा पी सकन। बिल्कुल जी बिल्कुल, बिल्कुल। होर तुसी कोई तगड़ा मैसेज देना चाहो ते सरकारां नूं? जी सब तो वड्डा ते मैसेज यही है सरकारां नूं, सरकारां नूं यही है कि जी ये एक बड़े इदारे जिहड़े ने बड़े मुनफरिद ने, और फाउंटन हाउस अलहमदुलिल्लाह इस वक्त साउथ एशिया का सब तो वड्डा और सब तो मुनफरिद इदारा है, जिथे मरीज़ का जहनी अमराज के मरीजों का ना असी इलाज करते हैं, बल्कि इतने उन्हों की रीहबिलिटेशन भी बहाली का भी असी उन्हों का करते हैं, तो सरकार को यह इल्तजा है कि वो शामिल होन इस चीज़ के, इस तरह के मजीद सेंटर अलहमदुलिल्लाह साड़ी इस वक्त जिहड़े चेयरमैन ने डॉक्टर अमजद साकिब साहब ने जो कि बहुत एक वड्डी विजन रखते हैं, अलहमदुलिल्लाह अल्लाह ने सानू एक मेंटर दिते ने, मेंटर की शक्ल उन्होंने 3-4 साढ़े शहरों के फाउंटन हाउस के नाँ ते दूसरे सेंटर भी साढ़े काम कर रहे हैं, और सरकार को भी यही है कि जी इस तरह के सेंटर बहुत जरूरी ने कि साढ़े बाकी बड़े बड़े शहरों कस्बों भी होने चाहिए ने, क्योंकि जिस तरह दिमागी जहनी बीमारियों की इस वक्त परसेंटेज बढ़ रही है, तो उसके लिए हम साढ़े को जो हॉस्पिटल या उन्होंने सहूलियात ने वो बहुत बहुत कम ने, यानी ना होने बराबर, ना होने बराबर, मसलन एक एक बीमारी है जिन्होंने स्किजोफ्रीनिया कहते हैं, तकरीबन 1% आबादी बीमारी होंगी ना, जो हवा च गल करते हैं लोगों लगता होंगे कि किसी गल कटे, लेकिन उन्होंने फील हों वे असी किसी गल करे है, और उन्होंने अगो रिप्लाई भी आता हों, कई दरबारा के उत्ते देखा होगा इस तरह के लोग बैठे है, लेकिन लोग कहते होंगे ने कि इन्होंने उत्ते लगी हैगी, लेकिन ये बेसिकली बीमारी हैगी। हाँ जी बिल्कुल जी, ये बीमारी है, और बार वक्त आ रहा है अगर इलाज हो जाए तो वह बंदा जोड़ा है साढ़े कम्यूनिटी एक बहुत फायदेमंद इंसान बन सकता है, तो जिस तरह मैं गल कर रही थी कि 1% है जो एक बड़ी बीमारी है शिज़ोफ्रेनिया, जो फाउंटन हाउस बनया और पहले वो ट्रीटमेंट फिर उन्होंने बहाली ले, अगर 1% पूरे साढ़े मुल्क है तो यह मतलब है अगर 22 या 25 करोड़ साड़ी आवाम है तो वो तुम समझ लो कि 25 लाख बंदा इस वक्त इस बीमारी ना फिर रहा है, और जिद लिए सहूलत ना होने के बराबर, तो ਇਹ ਸਾਡੀ ਦਰਖਾਸਤ ਹੈ ਹਰ ਜ਼ਿਲ੍ਹੇ ਦੇ ਵਿੱਚ ਇਹ ਹੋਣਾ ਚਾਹੀਦਾ। ਬਿਲਕੁਲ ਜੀ ਬਿਲਕੁਲ ਹੋਣਾ ਚਾਹੀਦਾ। ਇੱਕ ਇਹਦਾ ਨਾਮ ਸੁਣਿਆ ਹੈਗਾ, ਇੱਕ ਫਰੂਕਾਬਾਦ ਦੇ ਵਿੱਚ ਸੁਣਿਆ ਹੈਗਾ ਨਾਮ। ਜੀ ਸਾਡਾ ਇਹ ਹੈੱਡ ਆਫਿਸ ਹੈ, ਫਿਰ ਉਸ ਤੋਂ ਬਾਅਦ ਸਾਡਾ ਐਗਰੋ ਬੇਸ ਜਿਹੜਾ ਉਹ ਫਰੂਕਾਬਾਦ ਹੈ, ਔਰ ਅੱਲਾ ਦੀ ਮਿਹਰਬਾਨੀ ਨਾਲ ਸਾਡਾ ਸਰਗੋਦਾ ਵੀ ਚੱਲ ਰਿਹਾ ਹੈ ਇਸੇ ਨਾਂ ਤੇ, ਫਾਊਂਟਨ ਹਾਊਸ ਦੇ ਨਾਂ ਤੇ, ਔਰ ਉਮੀਦ ਕਰਦੇ ਹਾਂ ਕਿ ਇਨਸ਼ਾਅੱਲਾ ਸਾਡੇ ਬਾਕੀ ਵੱਡੇ ਜ਼ਿਲ੍ਹੇ ਦੇ ਵਿੱਚ ਇੰਨਾ ਹੈਗਾ ਜਾਂ ਆਪਣੇ ਦੂਸਰੇ ਆਪਣਾ ਸੂਬਿਆਂ ਦੇ ਵਿੱਚ ਜਾਂ ਜ਼ਿਲ੍ਹਿਆਂ ਦੇ ਵਿੱਚ ਹੋਰ ਵੀ ਹੈਗੇ? ਉਹ ਜੀ ਸਾਡਾ ਪਲਾਨ ਹੈ ਇਨਸ਼ਾਅੱਲਾ ਤਾਲਾ ਸਰਬਰਾਹੀ, ਮੈਂ ਪੂਰੇ ਪਾਕਿਸਤਾਨ ਦੀ ਗੱਲ ਕਰਦਾ ਪਿਆ ਜੀ ਜੀ,
जिस तरह बाकी बीमारियां ने यह बीमारी भी एदी बहुत हद तक जरूरत है बहुत हद तक और गवर्नमेंट को भी यह हुई है कि जी सपोर्ट करन और ऐसा दे इदारे जड़े ने मजीद प्राइवेट प्लस गवर्नमेंट दे भी जड़े बनने चाहिए ने क्योंकि लोगों नू एदी जरूरत है। अच्छा भैन जी एक मैनू लफज़ और लफज़ कह एक मैनू तुसी क्वेश्चन का जवाब होर देना है इतने एक मैं बार पेशेंट का ना अपना किया मैं बड़ा चंगा लग्या है और बड़ा इनोसेंट बड़ा मासूम है सी और वो कह रहा है कि मेरा दिल कर रहा कि मैं अपने घर जा के ईद करा तो जो आप घर जाके ईद करन की गल करते हर पेशेंट का दिल करता है या मैं उत्थे एक मैसेज भी दिता छड़िया है वे कि लोग बड़े मासूम तो भोले पाले और दिल के साफ होंगे ने तुसी इन्हां दा सत्कार करो तुसी इन्हां दी इज्जत करो तुसी रिस्पैक्ट करो और इन्हां नूं बहुत ज़्यादा तुसी पैंपर करो प्यार करो इन्हां नूं ते तुसी जदों तुसी डॉक्टर साहिबान जिहड़े तुसी कह दिंदे हैगे हो कि भाई 2 महीने बाद या 3 महीने बाद या 4 महीने बाद दी ट्रीटमेंट तो बाद तुसी पेशेंट अपने घर लै जाओ और उस तो बाद जिहड़े घर वाले हैगे ने नहीं लैके जांदे हैगे जिद्दां अपने कोलों जान छड़ांदे हैगे ने ਉਹਨਾਂ ਦੇ ਬਾਰੇ ਤੁਸੀਂ ਕੀ ਮੈਸੇਜ ਦੇਣਾ ਚਾਹੋਗੇ ਉਹਨਾਂ ਦੇ ਬਾਰੇ ਚਾਹੀਏ ਮੈਸੇਜ ਦੇਣਾ ਚਾਹੁੰਦੇ ਆ ਕਿ ਜੀ ਦੇਖੋ ਇਦਾਰਾ ਜਿਹੜਾ ਹੈ ਇਦਾਰਾ ਇਹਨਾਂ ਮਰੀਜ਼ਾਂ ਦਾ ਘਰ ਹੈ ਅਸੀਂ ਉਹਨਾਂ ਨੂੰ ਅਲਹਮਦੁਲਿਲਾ ਕੋਸ਼ਿਸ਼ ਕਰੀ ਦੀ ਹਰ ਕਿਸਮ ਦੀ ਸਹੂਲਤ ਲੇਕਿਨ ਆਫਟਰ ਆਲ ਘਰ ਤੇ ਘਰ ਹੀ ਹੁੰਦਾ ਹੈ ਜਿਹੜੀ ਉਹਨਾਂ ਨੂੰ ਯਾਦ ਆਉਂਦੀ ਤੇ ਫੈਮਲੀਆਂ ਕੋਈ ਇਲਤਜਾ ਹੈ ਫੈਮਲੀਆਂ ਨੂੰ ਇੱਕ ਮੈਸੇਜ ਹੈ ਕਿ ਇਹ ਲੋਕ ਇੰਤਹਾਈ ਪਿਆਰ ਔਰ ਖਲੂਸ ਔਰ ਮੁਹੱਬਤ ਵਾਲੇ ਹੁੰਦੇ ਨੇ ਹਾਂ ਇਹਨਾਂ ਦੀ ਟ੍ਰੀਟਮੈਂਟ ਦੇ ਨਾਲ ਇਹਨਾਂ ਨੂੰ ਘਰਾਂ 'ਚ ਲਿਜਾਓ ਮਾਹੌਲ ਜਗ੍ਹਾ ਦਿਓ ਮਾਹੌਲ ਅੱਛਾ ਦਿਓ ਇਹਨਾਂ ਨੂੰ ਆਪਣੇ ਨਾਲ ਰੱਖੋ ਇਹਨਾਂ ਨੂੰ ਆਪਣੇ ਹਰ ਫੈਸਲੇ ਜਿੰਨੀ ਇਹਨਾਂ ਦੀ ਸਮਝ ਉਹਦੇ ਮੁਤਾਬਕ ਇਹਨਾਂ ਨੂੰ ਵਿੱਚ ਸ਼ਾਮਿਲ ਕਰੋ ਅਤੇ ਇਹ ਲੋਕ ਬਹੁਤ ਵਫਾ ਵਾਲੇ ਹੁੰਦੇ ਨੇ ਬਹੁਤ ਵਫਾਦਾਰ ਵਫਾਦਾਰ ਨਾ ਇਹ ਫੈਮਲੀ ਨੂੰ ਨਾ ਜਿਹਨੂੰ ਜਿਨ ਕਿਸੇ ਨੇ ਇਹਨਾਂ ਨੂੰ ਨਾਲ ਥੋੜ੍ਹਾ ਬਹੁਤ ਵੀ ਪਿਆਰ ਚੰਗਾ ਕੀਤਾ ਹੋਏਗਾ ਉਹਨੂੰ ਇਹ ਹਮੇਸ਼ਾ ਸਦਾ ਯਾਦ ਰੱਖਦੇ ਨੇ ਔਰ ਦੁਆਵਾਂ 'ਚ ਯਾਦ ਰੱਖਦੇ ਨੇ ਅਤੇ ਫੈਮਲੀਆਂ ਨੂੰ ਇਹ ਮੈਸੇਜ ਹੈ ਕਿ ਪਲੀਜ਼ ਮੈਂ ਅੱਗੇ ਭੈਣ ਜੀ ਐਡਾ ਹੈਰਾਨ ਹੋਇਆ ਕਿ ਇੱਕ ਮੇਰੇ ਕੋਲ ਪੇਸ਼ੈਂਟ ਆਇਆ ਔਰ ਉਹਨੇ ਮੈਨੂੰ ਕਿਹਾ ਕਿ ਮੈਂ ਵੀ ਰਾਜਪੂਤ ਹਾਂ ਮੈਂ ਕਿਹਾ ਵੀ ਇਹ ਤਾਂ ਬੜੀ ਗੱਲ ਹੈ ਕਹਿੰਦਾ ਸਾਡੇ ਵੱਡਕੇ ਵੀ ਪਹਿਲੇ ਨਾ ਸਿੱਖ ਹੁੰਦੇ ਸਨ ਔਰ ਉਸ ਤੋਂ ਬਾਅਦ ਫਿਰ ਮੁਸਲਮਾਨ ਹੋਏ ਅਤੇ ਮੈਂ ਸ਼ੌਕਡ ਹੋ ਗਿਆ ਕਿ ਯਾਰ ਇੰਨੀ ਸੈਂਸ ਰੱਖਣ ਦੇ ਬਾਵਜੂਦ ਵੀ ਇਹਨੂੰ ਇਸ ਚੀਜ਼ ਦਾ ਇਤਿਹਾਸ ਜਾਂ ਹਿਸਟਰੀ ਦਾ ਪਤਾ ਹੈਗਾ ਬੜੀ ਵੱਡੀ ਗੱਲ ਹੈਗੀ ਹੈ ਜੀ ਇਹ ਤਾਂ ਉਹਨਾਂ ਲੋਕਾਂ ਨੂੰ ਦੇਖੇ ਨਾ ਇਹ ਉਹਨਾਂ ਲੋਕਾਂ ਨੂੰ ਬਿਮਾਰੀ ਵੀ ਉਹਨਾਂ ਲੋਕਾਂ ਨੂੰ ਹੁੰਦੀ ਜਿਹੜੇ ਕੁਦਰਤ ਨੇ ਐਕਸਟਰਾ ਇੰਟੈਲੀਜੈਂਟ ਹੁੰਦੇ ਨੇ ਓਹ ਇਹ ਨਾ ਸੋਚੋ ਕਿ ਇਹਨਾਂ ਨੂੰ ਪਤਾ ਹੀ ਨਹੀਂ ਅਸੀਂ ਲੋਕ ਆਪਣੇ ਆਪ ਨੂੰ ਸਮਝਦੇ ਕਿ ਅਸੀਂ ਬੜੇ ਇੰਟੈਲੀਜੈਂਟ ਹਾਂ ਸਾਨੂੰ ਸਭ ਸਮਝਾਂ ਨੇ ਨੋ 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 ਇਹ ਮਾਲਕ ਦਾ ਐਸਾ ਨਿਜ਼ਾਮ ਇਹ ਸਾਡੇ ਤੋਂ ਉੱਪਰ ਨੇ ਸਮਝ ਯਾਨੀ ਇੰਟੈਲੀਜੈਂਟ ਲੋਕ ਹੁੰਦੇ ਨੇ ਯੈਸ ਮੈਂ ਆਪਣੇ ਹੱਥੇ ਹੱਥ ਰੱਖ ਕੇ ਗਿਆ ਮੈਂ ਬਿਲਕੁਲ ਕਹਿ ਰਹੀ ਇੰਟੈਲੀਜੈਂਟ ਬਿਲਕੁਲ ਇੰਟੈਲੀਜੈਂਟ ਮੈਂ ਤੁਹਾਨੂੰ ਸੱਚੀ ਗੱਲ ਦੱਸਾਂ ਤੁਸੀਂ ਮੇਰੀ ਭੈਣ ਜੀ ਹੈਗੇ ਹੋ ਐਡੇ ਵੱਡੇ ਤਗੜੇ ਡਾਕਟਰ ਹੈਗੇ ਹੋ ਨੋ ਜੀ ਨਹੀਂ ਮੈਂ ਤਾਂ ਇੱਕ ਛੋਟਾ ਜਿਹਾ ਬੰਦਾ ਹਾਂ ਸੱਚੀ ਮੁੱਚੀ ਮੈਂ ਤੁਹਾਨੂੰ ਦੱਸਦਾ ਕਿ ਮੈਨੂੰ ਐਂਜ਼ਾਈਟੀ ਹੈਗੀ ਹੈ ਔਰ ਮੈਂ ਐਂਜ਼ਾਈਟੀ ਦਾ ਟ੍ਰੀਟਮੈਂਟ ਵੀ ਕਰਵਾ ਰਿਹਾ ਹੈਗਾ ਵਾਂ ਸਾਈਕਾਟ੍ਰਿਸ ਨੇ ਮਾਹਿਰ ਨਫਸੀਆਤ ਨੇ ਆਪਣਾ ਡਾਕਟਰ ਵਸੀਮ ਸਾਹਿਬ ਉਹਨਾਂ ਕੋਲ ਕਰਵਾ ਰਿਹਾ ਹੈਗਾ ਵਾਂ ਇਹਦਾ ਮਤਲਬ ਫਿਰ ਮੈਂ ਅੱਜ ਤੁਹਾਡੇ ਕੋਲ ਬੈਠਾ ਇੰਟਰਵਿਊ ਕਰਨ ਡਿਆ ਜਾਂ ਮੈਂ ਇੰਟਰਨੈਸ਼ਨਲ ਸਿੰਗਰ ਹੈਗਾ ਵਾਂ ਜਾਂ ਮੈਂ ਹੋਸਟ ਕਰਨਾ ਪ੍ਰੋਗਰਾਮ ਜਾਂ ਮੈਂ ਟੀ ਵੀ ਐਂਕਰ ਹੈਗਾ ਵਾ ਇਹਦਾ ਮਤਲਬ ਮੈਂ ਇੰਟੈਲੀਜੈਂਟ ਹੈਗਾ ਉਹ ਡੈਫੀਨੇਟਲੀ ਬਿਲਕੁਲ ਕੋਈ ਸ਼ੱਕ ਨਹੀਂ ਬਿਲਕੁਲ ਕੋਈ ਔਰ ਐਂਗਜ਼ਾਇਟੀ ਦੇਖੋ ਐਂਗਜ਼ਾਇਟੀ ਵੀ 2 ਕਿਸਮ ਦੀ ਹੁੰਦੀ ਹਾਂ ਇੱਕ ਪੋਜ਼ਿਟਿਵ ਹੁੰਦੀ ਇੱਕ ਨੈਗੇਟਿਵ ਮੈਨੂੰ ਨੈਗੇਟਿਵ ਹੈਗੀ ਹੈ ਮੈਨੂੰ ਫੋਬੀਆ ਹੈਗਾ ਕਿ ਡੈਥ ਸਵੇਰੇ ਉੱਠਦੇ ਮੈਨੂੰ ਲੈਣ ਲੱਗੇਗਾ ਮੈਂ ਮਰ ਜਾਣਾ ਹੈਗਾ ਵੇ ਰਾਤ ਨੂੰ ਲੱਤ ਹਿਲਾਉਂਦਾ ਰਹਾਂਗਾ ਕਿ ਮੈਂ ਜਿੰਦਾ ਹੀ ਹੈਗਾ ਵਾਂ ਮਤਲਬ ਕਿ ਮਰਿਆ ਮਰਿਆਂ ਦੇ ਜੀਆਂ ਦੇ ਖਿਆਲ ਆਉਂਦੇ ਰਹੇ ਲੇਕਿਨ ਅੱਲਾ ਦਾ ਸ਼ੁਕਰ ਹੈ ਤੁਸੀਂ ਇਸ ਵਕਤ ਮੇਰਾ ਇੰਟਰਵਿਊ ਲੈ ਰਹੇ ਹੋ ਨਾ ਇਹਦਾ ਮਤਲਬ ਹੈ ਕਿ ਤੁਸੀਂ ਐਂਗਜ਼ਾਇਟੀ ਤੋਂ ਬਹੁਤ ਉੱਪਰ ਹੋ ਤੁਸੀਂ ਠੀਕ ਹੋ ਤੁਸੀਂ ਇਹ ਸਭ ਕੁਝ ਕਰ ਰਹੇ ਹੋ ਜੀ ਜੀ ਜਿਹੜਾ ਐਂਗਜ਼ਾਇਟੀ ਹੈ ਜਿਹੜੀ ਤੁਹਾਨੂੰ ਇਸ ਲੈਵਲ ਤੱਕ ਕੰਮ ਕਰਵਾ ਰਹੀ ਹੈ ਵਾਓ ਯੈਸ ਇੱਕ ਇਹ ਤੁਹਾਡੇ ਅੰਦਰ ਪੋਜ਼ਿਟਿਵ ਹੈ ਡੋਂਟ ਥਿੰਕ ਕਿ ਜੀ ਤੁਸੀਂ ਹਮੇਸ਼ਾ ਨੈਗੇਟਿਵ ਨੂੰ ਹੀ ਕੈਰੀ ਕਰਦੇ ਹੋ ਇਹ ਸਾਰੀ ਪੋਜ਼ਿਟਿਵ ਐਂਗਜ਼ਾਇਟੀ ਹੈ ਜਿਹੜੀ ਤੁਸੀਂ ਅੱਗੇ ਦੁਨੀਆ ਨੂੰ ਲੋਕਾਂ ਨੂੰ ਸਭ ਸਿਲਸਿਲੇ ਨੂੰ ਚਲਾ ਰਹੇ ਹੋ ਇਹ ਆਮ ਬੰਦਾ ਨਹੀਂ ਕਰ ਸਕਦਾ ਅੱਛਾ ਮੈਨੂੰ ਇਹ ਦੱਸੋ ਕਿ ਮੈਨੂੰ ਐਂ ਲੱਗਦਾ ਹੈਗਾ ਕਿ ਮੈਂ ਮਰ ਜਾਣਾ ਵਾ ਅੱਛਾ ਲੱਗਦਾ ਵਾਸ਼ਰੂਮ 'ਚ ਕੁੰਡੀ ਨਾ ਲਾਉਣੀ ਲਿਫਟ 'ਚ ਨਾ ਬਹਿਣਾ ਬਹੁਤੇ ਰਸ਼ ਦੇ ਵਿੱਚ ਜਾਣਾ ਘੁੱਟਣ ਹੋਣੀ ਇਹਦਾ ਕੀ ਕਾਰਨ ਹੁੰਦਾ ਇਹ ਦੇਖੋ ਜੀ ਇਹ ਇੱਕ ਥੋੜ੍ਹਾ ਕੈਮੀਕਲ ਚੇਂਜ ਆ ਜਾਂਦੀ ਹੈ ਬੰਦੇ ਦੇ ਹਰ ਬੰਦੇ 'ਚ ਹੁੰਦੀ ਹੈ ਥੋੜ੍ਹੀ ਜਿਹੀ ਕਿਸੇ 'ਚ ਜ਼ਿਆਦਾ ਹੋ ਜਾਂਦੀ ਕਿਸੇ 'ਚ ਘੱਟ ਹੋ ਜਾਂਦੀ ਬਟ ਐਸ ਲੌਂਗ ਤੁਸੀਂ ਦੇਖੋ ਅੱਲਾ ਦਾ ਸ਼ੁਕਰ ਹੈ ਹਰ ਰੋਜ਼ ਤੁਹਾਨੂੰ ਇਹ ਖਿਆਲ ਆਉਂਦਾ ਹੈ ਨਾ ਲੇਕਿਨ ਇਸ ਵਕਤ ਤੁਸੀਂ ਬੈਠੇ ਹੋ ਚੰਗੇ ਭਲੇ ਪੈਂਟ ਕੋਟ ਪਾ ਕੇ ਬੈਠਾ ਆਪਣੀ ਭੈਣ ਦਾ ਇੰਟਰਵਿਊ ਕਰਨ ਬੜੀ ਮਿਹਰਬਾਨੀ ਇਹਦਾ ਮਤਲਬ ਇਹ ਇੱਕ ਸਿਰਫ ਤੁਹਾਡੀ ਸੋਚ ਹੈ ਹੋਰ ਕੋਈ ਐਸੀ ਉਹਦੇ 'ਚ ਹਕੀਕਤ ਨਹੀਂ ਫਿਜ਼ੀਕਲੀ ਵਿੱਚ ਬਿਲਕੁਲ ਟੈਟੋ ਟੈਟ ਹੈਗਾ ਵਾ ਬਿਲਕੁਲ ਬਿਲਕੁਲ ਸੋ ਇਸ ਲਈ ਦੂਸਰੇ ਪਾਸੇ ਪੋਜ਼ਿਟਿਵਲੀ ਸੋਚੋ ਤੇ ਤੁਸੀਂ ਮੈਨੇਜ ਕਰ ਸਕਦੇ ਔਰ ਜਿਹੜੀ ਹੈ ਐਂਗਜ਼ਾਇਟੀ ਹਰ ਬੰਦਾ ਕੈਰੀ ਕਰਦਾ ਹੈ ਲੇਕਿਨ ਤੁਸੀਂ ਅਗਰ ਇਹ ਕੰਮ ਕਰ ਰਹੇ ਹੋ ਨਾ ਤੇ ਅੱਲਾ ਦਾ ਸ਼ੁਕਰ ਹੈ ਲੇਕਿਨ ਅਗਰ ਨਾਲ ਟ੍ਰੀਟਮੈਂਟ ਲੈ ਰਹੇ ਹੋ ਦਿਸ ਇਜ਼ ਫਾਈਨ ਇਨ ਲੈਣੀ ਚਾਹੀਦੀ ਅੱਛਾ ਭੈਣ ਜੀ ਤੁਸੀਂ ਆਵਾਮ ਨੂੰ ਜਨਤਾ ਨੂੰ ਕੋਈ ਮੈਸੇਜ ਦੇਣਾ ਚਾਹੋ ਤੇ
जी उन्होंने यही मैसेज देना चाहते हैं कि जी इस तरह के इदारे जोड़े ने उन्होंने आओ उन्होंने ना उन्होंने टाइम दो इस तरह के लोगों टाइम दो और अपने जोड़े रिश्ते ने प्यारे रिश्ते जो फैमिली बॉन्डिंग है पहले जी बॉन्डिंग होंगी सी माँ बाप भैन भरा बजुर्ग वो चीज़ा स्ट्रेंथन करते हैं वो तेजे जहनी जोड़े मसले मसाइल ने उन्होंने कट करते हैं क्योंकि तुम सपोर्ट मिल रही होंगी एक्सट्रा सपोर्ट मिल रही होंगी हूँ असं समझते तो हैं कि जी असं वन यूनिट अं कले रह रहे हैं असं ये हैं वो असं बड़े नहीं अपने रिश्तों की पहचान करो दोस्त अहबाब रिश्ते नाते उन्होंने पहचानो बहुत हद तक और मुतमिन रहो जिंदगी मुतमिन रहो जिंदगी जो उस रब ने तुम दिता है वह शुक्र अदा करो क्योंकि सानू तो पता ही नहीं कि साढ़े नीचे जो होर लोग ने कोशिश करो कि जिंदगी पॉजिटिव एक मैसेज कहना बड़ा आसान है कि जी पॉजिटिव रहो लेकिन एक दफा अगर तुम इस लाइन पर आ जाओ उस रब का पॉजिटिव होना कि उस रब का शुक्रिया चाहे तुम किसी मजहब का ताल्लुक रखो उस रब परमात्मा अल्लाह ताला रब सब दा है कोई उस रब का शुक्र अदा जो करना शुरू कर दोगे और रिश्तों की तुम पहचान और रिश्तों की तुम जी है उन्होंने प्यार मुहब्बत और केयरिंग शेयरिंग और लोगों को माफ करना शुरू कर दोगे ना जो माफ़ी तो फिर तेरे अंदर सुकून आएगा और तुम जहनी बीमारियाँ जहनी टेंशन जहनी है नस भज बहुत हद तक रब कंट्रोल कर दिंदा बहुत बहुत धन्यवाद भैन जी तुहाडा थैंक यू बहुत बहुत शुक्रिया तुसी बहुत सोहणे ढंग नाल साडे नाल गल कीती जिद्दां कि असीं डॉक्टर साहिबां नाल गल कीती हैगी भैन जी होरां ने इहो ही सभ्याचार साडा इही साडा कल्चर हैगा उन्होंने पंजाबी दे विच एडे सोहणे ढंग नाल मैनूं इंटरव्यू दिता और एडे तगड़ी पोस्ट दे उत्ते हैगे सन और स्पैशल उन्होंने मैसेज दिता कि असीं हिंदुस्तान गए हाँ और साडे सिख वीरां ने साडा इन्ना सत्कार किया इन्ना प्यार किया इन्नी इज्जत की इन्नी रिस्पैक्ट की कि अज तक मैं नहीं भुलदी हैगी और भैन जी होरां दा बहुत बहुत धन्यवाद असी हुण फीमेल वार्ड दे विच जांदे हैगे आ और अपनी जिहड़ियां साडियां भैणां इत्थे बीमार हैगियां ने साइकोलॉजिकली तौर ते असी उहनां नूं प्यार भी दे के आने सिर दे उत्ते और उहनां दी इज्जत भी करदे हैगे आ और उहनां नाल गलबात भी करदे आओ जी आपां चलदे हैगे आ वेलकम बैक जी मैं थोड़ा जस्सी सिंह लायलपुरिया जिद्दां कि असी अज तुहानूं दस्सिया हैगा फाउंटेन हाउस दे विच आए हैगे आ और अज साडियां इत्थे भैणां जिहड़ियां इह बैठियां हैगियां ने असी इहनां नाल गल्लबात भी करांगे असी इहनां को गाने भी सुणांगे और इहनां दे नाल ईद भी मनावांगे आओ आपां गल करदे आं अस्सलामु अलैकुम भैण जी वालेकुम सलाम पंजाबी आउंदी है पंजाबी नहीं उर्दू आती पंजाबी थोड़ी बहुत आती है उर्दू आती है थोड़ी थोड़ी बोल लो चल ठीक है किथे रहंदे हैगे हो असी इत्थे फाउंटेन हाउस च रहंदे आ नहीं आए किथों हो घर किथे शकरगढ़ तो शकरगढ़ तो हां जी शकरगढ़ियां दी पंजाबी एडी वधिया हैगी है ओ मैंने स्कूल तू स्कूल में पढ़ा था ना तो मुझे उर्दू आती है अच्छा ओथे साडा करतारपुर वाला गुरुद्वारा भी हैगा शकरगढ़ दे कोल करतारपुर गुरुद्वारा अच्छा देखिया कोई ना नहीं अच्छा हां जी भैन जी ਤੁਸੀਂ ਕਿੱਥੋਂ ਆਏ ਹੈਗੇ ਹੋ ਮੈਂ ਬੇਦੀਆਂ ਰੋਡ ਤੋਂ ਬੇਦੀਆਂ ਰੋਡ ਡਿਫੈਂਸ ਡਿਫੈਂਸ ਵੱਡਾ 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 ਰੋਡ ਵੱਡਾ ਕੀ ਬਾਤ ਹੈ ਤੇ ਕਿਹੜਾ ਪਿੰਡ ਉੱਥੇ ਹੈਗਾ ਹੇਰਾ ਲਿੱਦੜਾ ਕਿੱਥੇ ਰਹਿੰਦੇ ਹੈਗੇ ਹੋ ਲਿੱਦੜ ਰਹਿੰਦੇ ਹੋ ਕਿੱਥੇ ਰਹਿੰਦੇ ਹੈਗੇ ਮਾਨਾ ਵਾਲਾ ਮਾਨਾ ਵਾਲੇ ਅੱਛਾ ਮਾਨਾ ਵਾਲੇ ਰਹਿੰਦੇ ਹੈਗੇ ਹੋ ਬੇਦੀਆਂ ਰੋਡ ਗੜੀਸ਼ੋ ਗੜੀਸ਼ੋ हां बेदिया रोड होर पासे है गड़ीशो होर पासे है लाहौर में भी रहती थी लाहौर में भी रहती थी अच्छा मेनू ये दसो कि गाना किनु किनु आंदा आपा मैं गाने गाना तुसी ताड़ियां मारोगे बस ठीक है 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 लो जी मेरी बहन नज़्म सुनाएगी कोरोना पर जो लिखी है मैं यहां पे बैठ जाऊं आपके पास अच्छा चले जा ले आए जल्दी लेकर आए मैं सुनाता हूँ लो जी पंजाबी भी आती है एडी सोहनी लो जी मेरी भैन पंजाबी गाना सुनाएगी लो जी खलो के सुनाओ खलो के असी ताड़ियां सारे ताड़ियां मार अच्छा, अच्छा। लठे दी चादर उत्ते सरेटी रंग माया आवो सामने आवो सामने कोलों दी रुस के ना रंग माया तेरी माँ ने पकाया रोटियां असा मंगिया ते पै गईया सोटियां लठे दी चादर उत्ते सलेटी रंग माया आवो सामने आवो सामने कोलों दी रुस के ना रंग माया तेरी माँ ने पकाई खीर वे असा मंगी ते पै गई पीड़ वे
लठे दी चादर उत्ते सलेटी ताड़ियां मारो आवो सामने कोलों दी रुस के ना लंग माया। वाह जी वाह अच्छा आप भी सुनाएं। अच्छा भैन जी और वास्ते एक बारी ताड़ियां होनी चाहिए, सारे जने ताड़ियां मारो जी सारे। किथे गईयां पिंड दियां टालियां ते बेरियां, किथे मेरे पीपलां दी छां गई, परदेसी होयो वे दिल चीर गयो वे। किथे गईयां पिंड दियां टालियां ते बेरियां, किथे मेरे पीपलां दी छां गई। वाह जी वाह भैन जी और वास्ते ताड़ियां जी, ताड़ियां वज गज वज के। तुम महकती कलियों की बात करते हो, मैं भूखी फाख्ताओं की बात करती हूँ। तुम इशारों किनारों में दिल लगी की बात करते हो, भूखा कुत्ता रोटी के एक टुकड़े की बात करता है। क्या करूँ कोरोना का जमाना है, तुम्हारी चाप दिल में सुनाई देती है, मगर क्या करूँ बिल्ली को खाना भी तो देना है। तुम चहचहाती तितलियों की बात करते हो, क्या फलस्तीन की हर बेटी और माँ पर बर्बरियत का शिकार नहीं, आह खुदावंद कोरोना का जमाना है। हर तरफ उदास पत्ते बिखरे पड़े हैं, काश चिड़ियाँ अपना घोंसला बना लें, कबों की काय काय क्यों सुनाई नहीं देती, क्या करूँ कोरोना का जमाना है। वाह जी वाह, क्लैपिंग होनी चाहिए क्लैपिंग। ਭੈਣ ਜੀ ਮੈਨੂੰ ਇਹ ਦੱਸੋ, ਤੁਸੀਂ ਐਡਾ ਗੁੱਜਾ ਹੋਇਆ ਤੇ ਐਡਾ ਵਧੀਆ ਕਿਸ ਤਰ੍ਹਾਂ ਲਿਖ ਲੈਂਦੇ ਆ? ਇਹ ਇਹ ਹੈ ਕਿ ਮੈਂ ਇੱਥੇ ਐਮਓ ਕਾਲਜ ਜਰਨਲਿਜ਼ਮ ਵਿੱਚ ਐਮਏ ਕੀਤਾ ਹੈ। ਅੱਛਾ, ਤੇ ਇਹ ਮੈਨੂੰ ਲਿਖਣ ਦਾ, ਆਰਟੀਕਲਸ ਲਿਖਣ ਦਾ ਵੀ, ਨਜ਼ਮਾਂ ਲਿਖਣ ਦਾ ਵੀ ਸ਼ੌਕ ਹੈ। ਇੱਕ ਹੋਰ ਨਜ਼ਮ ਵੀ ਸੁਣਾ ਦੇ। ਸੁਣਾਓ। ਇਸ ਕਾਇਨਾਤ ਕੇ ਹਰ ਜ਼ਰੇ ਕੋ ਚਮਕਾਨਾ ਹੈ, ਨਏ ਮੌਸਮ ਨਈ ਬਹਾਰੇ ਲੇਕਰ ਆਨਾ ਹੈ, ਜਗਮਗਾਤੇ ਜਹਾਂ ਕੀ ਰੋਸ਼ਨੀਓ ਕੋ ਸਜਾਨਾ ਹੈ, ਫੂਲੋਂ ਔਰ ਕਲੀਓਂ ਕੇ ਇਸ ਦੇਸ਼ ਕੋ ਮਹਿਕਾਨਾ ਹੈ, ਬਦਲਤੀ ਰੁੱਤੋਂ ਕੇ ਇਸ ਮੌਸਮ ਮੇਂ ਉਦਾਸ ਚਿਹਰੋਂ ਪੇ ਮੁਸਕੁਰਾਹਟੇ ਬਖੇਰਨਾ ਹੈ, बारिशों के इस मौसम में मुरझाए चेहरों पर ओस निखारना है, इस देश के गोशे गोशे में काम करना होगा, कश्मीर की हर बेटी को उसका मकाम दिलाना होगा। वाह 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 वाह, कश्मीर दी बेटियां नु सलाम करते हैं जी, प्रणाम करते हैं उन्होंने, जिवें साडे वीर साढ़े कश्मीरी मुजाहिदीन जिहड़े हैगे ने या कश्मीरी लोग जिहड़े हैगे ने ਉਹ ਇੰਨਾ ਜ਼ਿਆਦਾ ਆਪਣਾ ਸੰਘਰਸ਼ ਲੜਦੇ ਪਏ ਹੈਗੇ ਨੇ ਆਜ਼ਾਦੀ ਵਾਸਤੇ, ਉਸ ਤਰ੍ਹਾਂ ਹੀ ਸਾਡੀਆਂ ਭੈਣਾਂ ਜਿਹੜੀਆਂ ਨੇ ਉਹ ਵੀ ਸੰਘਰਸ਼ ਦੇ ਵਿੱਚ ਪਿੱਛੇ ਨਹੀਂ ਹੈਗੀਆਂ। ਭੈਣ ਜੀ ਹੋਰਾਂ ਨੇ ਕਸ਼ਮੀਰ 'ਤੇ ਵੀ ਨਜ਼ਮ ਸੁਣਾਈ ਹੈਗੀ ਔਰ ਕਰੋਨਾ 'ਤੇ ਵੀ ਸੁਣਾਈ ਹੈਗੀ ਹੈ ਜੀ। ਅਸਲਾਮ ਵਾਲੇਕਮ ਭੈਣ ਜੀ। ਠੀਕ ਹੋ? ਠੀਕ ਹੈ ਆਪ? ਠੀਕ। ਆਪਕੀ ਸਿਹਤ ਠੀਕ ਨਹੀਂ ਲੱਗ ਰਹੀ ਹੈ? ਈਦ ਕਾ ਦਿਨ ਹੈ, ਖਮੋਸ਼ ਕਿਉਂ ਹੈ ਆਪ? ਬਸ ਵੈਸੇ ਹੀ। ਵੈਸੇ ਹੀ ਜੀ। ਅੱਛਾ, ਇਹ ਕੰਮ ਬੋਲਦੀ ਹੈ। कभी कभी मेरे दिल में ख्याल आता है कि जैसे तुझको बनाया गया है मेरे लिए, कि जैसे तुझको बनाया गया है मेरे लिए, तू अब से पहले सितारों पे बस रही थी कहीं, तू अब से पहले सितारों पे बस रही थी कहीं, तुझे जमीन पे बुलाया गया है मेरे लिए, तुझे जमीन पे बुलाया गया है मेरे। वाह जी वाह, क्लैपिंग क्लैपिंग। अच्छा मुझे ये बताएं कि आपकी शादी हुई है? यस। कितने बच्चे हैं? एक बेटी है। ये आपके हस्बैंड का नाम क्या है? सर मेरे अपने हस्बैंड से जब मेरी बेटी अभी हुई थी ना उसी टाइम डिवोर्स हो गई थी। तो बच्चे अभी किधर हैं? बेटी मेरी मैट्रिक कर रही है। अच्छा, माशाल्लाह मेरे पास। तो ये आप अपनी बेटी के लिए गा रहे हैं? ये मैं किसी के लिए भी नहीं गा रही। अपने बच्चों के लिए तो गा रहे थे ना? हाँ, बेटी के लिए समझ ले आप। हाँ, चले, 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 अपनी बेटी। आप कुछ कह रहे थे? मुझे को लेने नहीं आता, मुझे को आते ही लेने। क्यों? अच्छा जी, इत्थे असी गल करते हैगे आ कि जिद्दां कि भैण जी साडे कहण दे हैगे ने कि मैनूं इत्थे कोई लैण नहीं आंदा हैगा, असी इस तों पहले भी इत्थे गल कर चुके हैगे आ
कि डॉक्टर साहिबान वालों इजाजत होंगी है कि पेशेंट जोड़े है ठीक हो गए हैं, इन लै जाओ, इन्हों महीने का टाइम दिता जाता है या दो महीने का टाइम दिता जाता है, और उस तो बाद जो परिवार इन्हों के खानदान वाले या घर वाले इन्हों नहीं खड़ते है, बहुत माड़ी गल है। जिस तरह हमने भैन जी कहे है कि मैंने कोई खड़ता नहीं पाया है, मेरे दिल में सुन के गल बहुत दुख होया वे। प्लीज़ थोड़े अगर रिक्वेस्ट है, अगर तुम सा प्रोग्राम वेखन डे है, थोड़ा नाँ की है भैन जी? रेहाना नवाज भैन जी है शकरगढ़ तो। प्लीज़ थोड़े अगर रिक्वेस्ट हैगी है कि इन्होंने अपने घर लै जाओ और इन्होंने अच्छा ट्रीटमेंट दवो और अच्छा माहौल दवो, ये बिल्कुल ठीक हो जाएंगे। बहुत बहुत शुक्रिया। चौथा साल यहाँ पे ये अपने मुंह से आप ये माइक पकड़ के आप खुद भाई प्लीज आप मुझे घर ले जाएं, मैं झगड़ा नहीं करूंगी, ना आपके साथ करूंगी, ना भाभी के साथ करूंगी, और घर का काम करूंगी, तो मुझे माफ कर दें आप और मुझे ले जाएं फाउंटेन हाउस से। ओ जानिया वे, ओ बेरिया वे, नाम है तेरा तेरा, नाम है तेरा तेरा, तेरा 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 कसूर, तुझ में छुपी है धड़कन मेरी, तुझ में रवा है खुशियाँ सभी, तुझसे मैं कुछ कह न पाया, और तेरा तेरा नाम है तेरा तेरा, नाम है तेरा तेरा, नाम है तेरा तेरा, नाम है तेरा तेरा। वाह जी वाह, नाम है तेरा तेरा। भैन जी होरां वास्ते ताड़ियां होनियां चाहीदियां ने सारे जी। कौन अच्छा गाते हैं आप बता रहे थे? निमड़ा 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 अजी लादो लादो लादो, निमड़ा लादो लादो, निमड़ा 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 लादो लादो लादो, निमड़ा लादो। वाह जी वाह, निमड़ा निमड़ा निमड़ा। तो भैन जी कितों आए हो तुम? गुजरांवाला जी। गुजरांवाला से? और तुहानू की होया सी? तो अज तो ईदा देने, तुहानू तो खुश होना चाहिए, तुहाडे हाथ क्यों कंबण डए ने? वैसे कमजोर बुखार चढ़ गया था ना मुझे। अच्छा, ते घर वालों की याद आती पई है? हाँ जी। ते शादी हुई तुहाडी या नहीं हुई? हुई शादी। कितने बच्चे हैगे ने? दो बच्चे ने। दो बच्चे हैगे ने। ते हस्बैंड की करते हैगे ने? वो बाजार कपड़े की मिल फैक्ट्री में होते हैं। अच्छा, ते उन्होंने गलबात होंदी है फोन ते या मिलन आंदे ने? नहीं, वो छोड़ दिया उन्होंने। छोड़ दिया उन्होंने? हां जी। चलो कोई गल नहीं, अल्लाह ताला दी जात तुहानू बत्तियां बच्चियां दे नाल खुश रखे, साडी दुआ तुहाडे नाल है। हां जी, ठीक है। नहीं, मैं इंडिया से नहीं आया, मैं हूँ सरदार जी, लेकिन हूँ पाकिस्तानी। साड़ी जिंद ते जान, सानू एदे ते माण, उच्चा करना है दुनिया ते इस दा नाम, एदे नाल साड़ी पहचान, एदे नाल साड़ी पहचान, साडा सोना पाकिस्तान, साडा सोना पाकिस्तान, पाकिस्तान। जी भैन जी, तुसी कुछ कहना चाहोगे? तुहानू गाना आंदा? असां ते जाना बिलोद कर, किन्ने किन्ने जाना बिलोद कर, असां ते जाना बिलोद कर, पैदल जाना है बिलोद कर, किन्ना असी सोचा सी बिलो कर जावांगे, आंडे जांदे स्टेशन ते कुल्फियां खावांगे। वाह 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 जी वाह, ताड़ियां होनियां चाहीदियां ने। हां जी भैन जी, तुसी भी सुनाओ गाना सानू। इंडिया में जाते आते हैं। ताली दे थले बैके, आ बैके, आ बैके, ओ महिया ए वे महिया, आ करिए प्यार दिया गल्ला, आ करिए प्यार दिया गल्ला, हो बस। और सुनाए, और सुनाए, और कोई सुनाए। डोलना बजे तुम्बे वाली तार, सोने दिल दी पुकार, आजा कर लईए प्यार, डोलना वाह जी वाह, ताड़ियां होनी चाहिए। मेरे वालों मेरिया सारिया भैनों ईद दियां लख लख वधाइयां, मुबारक हो, वड्डी ईद दियां मुबारक। अच्छा, नाम मिल जाता आपको? मिल जाता, मिल जाता। गाना सुना देती हूँ। गाना सुना, खड़े होकर। हाँ जी,
जाने क्यों लोग मोहब्बत किया करते हैं, दिल के बदले में दर्दे दिल लिया करते हैं, तन्हाई मिलती है महफिल नहीं मिलती, उल्फत में लोगों को बड़ी दुनिया नहीं मिलती, तन्हाई मिलती है महफिल नहीं मिलती, उल्फत में ऐसे लोगों को दुनिया नहीं मिलती। वाह जी वाह, भैन जी दी ताड़ियां होनी चाहिए ने गज बज के। लो जी, अज का दिन जिहड़ा हैगा सी बहुत सोहना लंघिया हैगा वे। रब मेरियां भैणां नूं जिन्नियां वी इत्थे आईयां हैगियां ने इन्हां नूं तंदुरुस्ती दवे और इन्हां नूं चढ़दी कला दे विच रखे। मैं वाहिगुरू जी अगे, गुरु साहिबान अगे, बाबे नानक अगे अरदास करदा हैगा वां और इन्हां दीआं खुशियां दे विच शरीक हो के मैनूं इन्ना कु अच्छा लगा हैगा वे कि मैं तुहानूं दस नहीं सकदा हैगा। अज वास्ते इन्ना ही। मैं तुहाडा जसी सिंह लायलपुरिया, वेखते रहो तुसी 7 न्यूज़ और 7 स्पैशल साढ़े प्रोग्राम का नाँ हैगा वे। और अज का दिन मेरे वालों और मेरे पूरे परिवार वालों ईद दियाँ लख लख वधाइयां। ब्रेक तो बाद फिर असी तुहाडी सेवा दे विच हाज़र हो रहे हैं और तुसी वेखण दे हो 7 स्पैशल। जिदा कि असी फाउंटन हाउस के आए हैं और ईद दियाँ खुशियां मना रहे हैं अपन भैणा अपने भरावान के नाल। अगे असी अपन भैणा के कोल गए हैगा, असं उन्होंने नाल गलबात की, हूँ साढ़े भरा इतने है, असं इन्हों गल करते हैं। अस्सलाम वालेकुम जी। वालेकुम सलाम। की हाल है? ठीक ठाक जी। की होया इतने दाखिल हो इन्नी देर से? सर मुझे तो बस थोड़े बहुत वहम वहम सही होते हैं थोड़े बहुत। की वहम होता है? की वहम होता है? बस कि मैं बीमार हूँ, फिर मैं थोड़ा सा जिद करता था कि मैं बीमार हूँ, वो उन्होंने डॉक्टर्स ने कहा साइकोसिस है, तो वहम का मर्ज है, तो मुझे इस वजह से यहाँ पे एडमिट करवाया गया। अच्छा, मोटापे तो नहीं? मेरा भी ढिड थोड़े जिड्डा वड्डा हैगा, ये मोटापे तो नहीं होया? तुम भी मोटे हो तो मैं भी एडा मोटा वा, मैनू भी लगता है ये ढिड मोटे तो नहीं पता लग्या हैगा कि मैं बीमार हैगा? पता नहीं सर, ये मुझे नहीं पता। टेस्ट अपने कराए हन? हाँ जी, सब शुगर वगैरह सब, ब्लड प्रेशर सब नॉर्मल है। तो फिर की हो गया वे? बस वो कहते हैं हो जाएगा, आहिस्ता आहिस्ता कहते हैं सही हो जाएगा, मेडिसिन खाओ। अच्छा, ढिड तेरा भी एडा मोटा है? टन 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 टन। तो ढिड मेरा भी मोटा है, टन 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 टन। आ देखो हसदे हो तो ढिड क्यों हिलदा तुहाडा? सासी आंदी है तो ढिड ही तो हिलदा। ये ढिड एडा वड्डा किद्दां होया? दवाइयां खा खा के। केड़ियां? मेडिसिन खाओ ते पेट वड्डा हो जांदा। अच्छा, का दियां दवाइयां खांदे हैगे? मेडिसिन डिप्रेशन, अग्रेशन, मूड खराब, एंग्जायटी। ईद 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 ते 500 रुपया दो सारिआं नूं दे के जाओ। अच्छा, ते बस 7 चैनल वाले 500 रुपया ईद ते दे जन। ओके ओके बोल ओके। लो जी, अस्सलाम वालेकुम जी। वालेकुम सलाम। की हाल है? ਤੁਸੀਂ ਕਿਸ ਤਰ੍ਹਾਂ ਇੱਥੇ ਹੈ? ਮੈਂ ਸਾਰੀ ਥੋੜਾ ਜਿਹਾ ਗੁੱਸਾ ਕਰਦਾ ਸੀ। ਅੱਛਾ, ਐਵੇਂ ਲੜ ਪਿਆ ਘਰੇ? ਤੁਸੀਂ ਜੱਟ ਤੇ ਨਹੀਂ ਕਿਤੇ? ਨਹੀਂ, ਜੱਟ ਤੇ ਨਹੀਂ ਹੈਗਾ। ਬੱਟ ਫਿਰ ਮੈਂ ਰੰਗੜ ਹੈਗਾ। ਰਾਓ ਰਾਓ ਰੰਗੜ ਇਹੋ ਜੱਟ ਹੀ ਹੁੰਦੇ ਨੇ, ਆਪਣਾ ਤਾਂ ਫਿਰ ਗੁੱਸਾ ਤਾਂ ਆਉਣਾ ਹੀ ਹੈ। ਹੋ ਐਵੇਂ ਗੱਲ ਹੈ। ਅੱਛਾ, ਉਹ ਕੁ ਜ਼ਰੂਰਤ ਤੋਂ ਜ਼ਿਆਦਾ ਹੀ ਗੁੱਸਾ ਆ ਗਿਆ। ਹਾਂ, ਤੇ ਉਹ ਘਰਦਿਆਂ ਨੇ ਕਿਹਾ ਵੀ ਪਤਾ ਨਹੀਂ ਕੀ ਰੋਲਾ ਹੈਗਾ, ਇਹਨੂੰ ਕੀ ਮਸਲਾ ਬਣ ਗਿਆ। ਉਹਨਾਂ ਨੇ ਲਿਆਣ ਕੇ ਇੱਥੇ ਛੱਡਤਾ, 6 ਮਹੀਨੇ ਹੋ ਗਏ ਨੇ, ਤੇ ਹੁਣ ਲਿਜਾਵਣ ਦਾ ਨਾਮ ਨਹੀਂ ਲੈ ਰਹੇ। ਹੁਣ ਕਹਿੰਦੇ ਸੀ ਇਸ ਤੋਂ ਬਾਅਦ ਲੈ ਕੇ ਜਾਵਾਂਗੇ, ਦੁਆ ਕਰਿਆ ਜੇ ਲੈ ਜਾਣ। ਚਲੋ ਜੀ, ਵੇਖੋ ਜਿੱਦਾਂ ਕਿ ਅਸੀਂ ਵਾਰ ਵਾਰ ਭੈਣ ਜੀ ਹੋਰਾਂ ਦੇ ਕੋਲ ਗਏ ਹੈਗੇ ਸਾਂ, ਉਦੋਂ ਵੀ ਇਹ ਗੱਲ ਕੀਤੀ ਹੈਗੀ ਸੀ ਕਿ ਆਪਣਾ ਜਿਹੜੇ ਪੇਸ਼ੈਂਟ ਸਾਡੇ ਠੀਕ ਹੋ ਜਾਂਦੇ ਨੇ ਵਾਰ ਵਾਰ, ਮੈਂ ਮੁਖਤਲਿਫ ਜਗ੍ਹਾ 'ਤੇ ਜਾਂਦਾ ਹੈਗਾ, ਜਿੱਦਾਂ ਫਾਉਂਟਨ ਹਾਊਸ ਆਇਆ ਸਾਂ, ਉਸ ਦਿਨ ਅਸੀਂ ਆਪਣਾ ਆਪਣਾ ਕਾਰਡੀਓਲੋਜੀ ਦੇ ਕੋਲ ਜਿਹੜਾ ਆਪਣਾ ਫਾਉਂਟਨ ਹਾਊਸ ਹੈਗਾ, ਅਸੀਂ ਉੱਥੇ ਵੀ ਗਏ ਹੈਗੇ ਸਾਂ ਔਰ ਉੱਥੇ ਵੀ ਡਾਕਟਰ ਸਾਹਿਬਾਨ ਦਾ ਇਹੀ ਮੈਸੇਜ ਹੈਗਾ ਸੀ ਕਿ ਜਿਹੜੇ ਇਹਨਾਂ ਪੇਸ਼ੈਂਟ ਨੂੰ ਇੱਥੇ ਛੱਡ ਜਾਂਦੇ ਹੈਗੇ ਨੇ, ਉਸ ਤੋਂ ਬਾਅਦ ਉਹ ਲੈ ਕੇ ਨਹੀਂ ਜਾਂਦੇ ਹੈਗੇ। ਹਾਲਾਂਕਿ ਇੱਥੋਂ ਨਾਲੋਂ ਇਹ ਤਾਂ ਸਾਈਕੋਲੋਜੀਕਲੀ ਤੌਰ 'ਤੇ ਮੈਡੀਸਨ ਦਵਾਈਆਂ ਦੇ ਨਾਲ ਇਲਾਜ ਕਰਦੇ ਹੈਗੇ ਨੇ, ਲੇਕਿਨ ਘਰ ਦੇ ਵਿੱਚ ਜਿਹੜਾ ਪਿਆਰ ਮੁਹੱਬਤ ਇਹਨਾਂ ਨੂੰ ਮਿਲੇਗਾ ਉਹਦੇ ਨਾਲ ਇਹ ਬਹੁਤ ਜਲਦੀ ਠੀਕ ਹੋ ਜਾਣਗੇ। ਔਰ ਤੁਹਾਡੀ ਇਹਨਾਂ ਨੂੰ ਲੋੜ ਹੈਗੀ, ਤੁਹਾਡਾ ਖੂਨ ਹੈਗੇ ਨੇ, ਤੁਹਾਡਾ ਪਰਿਵਾਰ ਹੈਗੇ ਨੇ, ਪਲੀਜ਼ ਇਹਨਾਂ 'ਤੇ ਧਿਆਨ ਰੱਖੋ ਅਤੇ ਇਹਨਾਂ ਦਾ ਧਿਆਨ ਰੱਖਿਆ ਕਰੋ ਔਰ ਇਹਨਾਂ ਨੂੰ ਆਪਣੇ ਘਰ ਤੁਸੀਂ ਜਲਦ ਤੋਂ ਜਲਦੀ ਡਾਕਟਰ ਸਾਹਿਬਾਨ ਕਹਿੰਦੇ ਹੈਗੇ ਨੇ ਖੜੋ ਆਪਣਾ। ਬਹੁਤ ਬਹੁਤ ਸ਼ੁਕਰੀਆ ਜੀ। ਅਸਲਾਮ ਵਾਲੇਕੁਮ। ਵਾਲੇਕੁਮ ਸਲਾਮ। ਤੁਸੀਂ ਕਿੱਦਾਂ ਇੱਥੇ ਆਏ ਹੋ ਜੀ? ਮੈਂ ਯਕੀਨ ਮੈਂ ਨਾ ਕੋਈ ਘਰੇਲੂ ਮਸਲਾ ਤਾਂ ਪਹਿਲੇ ਨਹੀਂ ਹੈ, ਅਬ ਨਹੀਂ ਹੈ। ਕਿਸ ਵਕਤ ਮੈਂ ਬਾਹਰ ਜਾਣਾ ਹੋਤਾ, ਕੋਈ ਭੈਣ ਭਾਈ ਕੇ ਸਾਥ ਜਾਣਾ ਹੋਤਾ ਤਾਂ तो बच्चे कहते थे हमारे साथ जाओ, हमारे साथ आए, तो मुझे ना कोई वेल्थ सोसाइटी भी मिल गई थी। अच्छा, वो कैसी? बस जो कोई नशावर चीज़ें चूज़ें कोई गलत किस्म की खिलाने लगा मेरा दोस्त। अच्छा, उस वजह से मेरा पैसों का भी नुकसान हुआ, जानी माल भी नुकसान हुआ, जिस वजह से मैं पहले भी एक दो दफ़ा यहाँ आया हूँ, तो अब मैं बिल्कुल बेहतर हूँ। तो मैं फ़ोन भी किया था घर, तो उन्होंने कहा एक दो दिन में ले जाएंगे।
चलें। आपको मेरी तरफ से ईद मुबारक। खैर मुबारक मुझे आपको, मेरी तरफ से आपको खैर मुबारक। खैर मुबारक, खैर मुबारक जी। आप क्या कहना चाहेंगे? अस्सलाम वालेकुम रहमतुल्लाहि व बरकातहू। वालेकुम सलाम। क्या चलो ठीक ठाक है? तो तुसी कितने इत्थे आए हैगे हो? मैं बीमार हो गया इस वजह से मैं आज। यार एडा सोहना हैगा संजय दा, तगड़ी तेरी शक्ल हैगी है, फिल्मां दे विच आया का तू बीमार का तो हो गया वा। रोग लग गया जी। रोग लग गया? कादा इश्क दा रोग तो नहीं लगा कितने? जो ही लग गया। सच्ची सच्ची गल दसी, दस इश्क, इश्क दा रोग तो नहीं लगा हैगा? जो ही लग गया। किदे नाल प्यार हो गया सी? धन कौर नाल। धन कौर नाल? धन कौर नाल प्यार हो गया। फिर किदा सही होएगा हुण प्यार? मिले ही सही होएगा। हैं मिले ही सही होएगा? मिलेगी तो सही होएगा। ओने धन कौर ने मेनू ही घल्या हैगा तेरे वास्ते। सही तो मिल गया। तेरा नाम की हैगा? लुकमान। सुखमान? तो गाना आंदा हैगा ही? नहीं। लुकमान नहीं। गाना आंदा है कोई? नहीं। जे अगर धन कौर नूं प्यार करना हैगा तो ओदी याद च गाना हैगा तो सुना। आहो लो सुनाओ जी, सुनाओ। दिल में तूफान छुपाए बैठा हूं, ये न समझो के मुझको प्यार नहीं। दिल में तूफान छुपाए बैठा हूँ, ये न समझो के मुझको प्यार नहीं। तुम जो आए हो मेरी दुनिया में, अब किसी का भी इंतजार नहीं। वाह वाह वाह। दिल में तूफान छुपाए बैठा हूँ, ये न समझो के मुझको प्यार नहीं। वाह जी वाह, वाह जी वाह। मेरी किस्मत के तुम सितारे हो, जिंदगी से भी मुझको प्यारे हो। सामने तुम ना हो तो मर जाऊं, बिन तुम्हारे मुझे करार नहीं। दिल में तूफान छुपाए बैठा हूँ, ये न समझो के मुझको प्यार नहीं। तुम जो तो फूल खिलते हैं, मौसमों के सुराग मिलते हैं। अपनी जुल्फें जो तुम न बिखराओ, कोई भी मौसम बहार नहीं। दिल में तूफान छुपाए बैठा हूँ, ये न समझो के मुझको प्यार नहीं। वाह जी वाह, वाह जी वाह। ताड़ियां होनी चाहिए भाजी वास्ते, सारे क्लैपिंग। हाँ जी तुसी भी गाना सुनाओ जी। मैं तेरा तू अगम मजत खुलखम, ये सवारी खातम ये सवारी वतन, जब चले तो हवा दिखो खाए, तबीरे के तजीर खुदा की कसम भी उठाए, ये मतार खुशे भगवान को भी साए। वाह जी वाह, वाह जी वाह। रे गामरे रोवन जाए, दिल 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 पाकिस्तान से लंबी आए। वाह जी वाह, वाह जी वाह। बहुत बहुत शुक्रिया जी, बहुत बहुत शुक्रिया, बहुत बहुत शुक्रिया। जीउंदे रहो, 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 जीउंदे रहो। वाह जी वाह, वाह जी वाह, वाह वाह वाह। पूरे खान साहब। हाँ जी, हाँ जी। लो जी कसीदा मौला अली दा मुश्किल कुशा दा कसीदा। जीउंदे रहो, जीउंदे रहो, जीउंदे रहो। या मौला अली मुश्किल कुशा, या मौला अली मुश्किल कुशा, शेर खुदा तुसी सब दे रहनुमा। या मौला अली मुश्किल कुशा, रानमई आपकी शहनशाही आपकी,
रन मई आपकी शन सही आपकी, आप हैं सारी दुनिया के रात अदा, या हजरत पीर मौलाली मुश्किल कुशा, दीन ईमान आपका कायम, सारा जमाना आपका दायम, जिंदाबाद रहे क्यामत तक मौलाली मुश्किल कुशा, तेरा नाम बाखुदा, या हजरत पीर मौलाली मुश्किल कुशा, दीवाने आपके गुन गाएं, दीवाने आपके गुन गाएं, सुबह शाम दोपहर तहज्जुद वेले पढ़ के नमाज आए, सुनते रसूल रख के करें इबादत और कहें या हजरत पीर मौलाली मुश्किल कुशा। वाह जी वाह, सुभान अल्लाह जी सुभान अल्लाह, बहुत बहुत शुक्रिया जी। आज दे वास्ते ही साडा भाईचारे के नाल जिदा भैणा के नाल गल हुई, हूँ साढ़े भाईचारे नाल गल हुई है, आओ अभी अगे चलते हैं। लो जी जिन्ना भी तुम असी इतने देखिया है कि अपना भैणा के नाल भरावां दे नाल ईद मनाई, और इत्थे दा इन्ना सफाई का प्रबंध, इन्ना वधिया ढंग दे नाल फाउंटन हाउस नूं चलाना, इहदा सारा क्रेडिट जांदा है डॉक्टर सैयद इमरान मुर्तजा साहब नूं, जिहड़े इत्थे दे एम एस हैगे ने। असी आप उहनां नाल गल करदे हैगे आ। डॉक्टर साहब सलाम अलैकुम जी। वालेकुम सलाम, बहुत बहुत शुक्रिया जनाब कि सेवन न्यूज़ ने जो है वह यहाँ विजिट किया ईद वाले दिन, और मैं बहुत शुक्रगुजार हूँ हमारे भाई का कि ईद पे उन्होंने टाइम निकाला और हमारे ऐसे मरीज़ जिनको हम मेंबर्स कहते हैं उनके साथ ये वक्त गुजारा, क्योंकि इनका सबसे बड़ा मसला यही है अकेलापन, और आपके आने की वजह से ये सारी रौनकें आ गई हैं। अच्छा डॉक्टर साहब, मुझे ये बताएं कि यहाँ पे अक्सर मैंने पेशेंट देखे हैं, बहुत ज़्यादा तादाद में पेशेंट देखे हैं कि जिनके लाइक क्या कहते हैं रिश्तेदार जो होते हैं, जो फैमिली वाले होते हैं, वो अपना इनको लेने नहीं आते, और हर बंदा ही रो रहा है कि मैं 3-4 साल से यहाँ पे हूँ, मैं 2 साल से यहाँ पे हूँ, मैं 3 साल से यहाँ पे हूँ, मैं 1 साल से यहाँ पे हूँ, इनके बारे में आप क्या कहना चाहेंगे? आपने बहुत ज़बरदस्त क्वेश्चन किया, और मैं आपकी टीवी के तवज्जो से और आज के बड़े दिन के तवज्जो से ये बात कहना चाहता हूँ कि एक तो बात ये समझ लें अच्छी तरह से सब लोग जो ये प्रोग्राम देख रहे हैं कि दिमाग की जहनी बीमारी, दिमाग की बीमारी, नफसियाती बीमारी सिर्फ उस शख्स को हो सकती है कि जिसके पास दिमाग हो, तो ये हर शख्स की बीमारी है और हर शख्स का मसला है। तो जो घर वाले ये समझते हैं कि मैं अपने भाई को, बहन को, बेटी को, माँ को यहाँ छोड़ जाऊँगा और मुझे कुछ नहीं होगा, तो ये समझ लें ये गलत बात है, क्योंकि उतनी ही चांसेस आपको भी हैं बीमार होने के कि जितने इनको इनको हैं, और इसी वजह से वो छोड़ जाते हैं इस गलत फहमी में कि उनको ये समझते हैं कि हमें बीमारी नहीं होगी और अपनी जिम्मेदारी पूरी नहीं उठाते। तो ये तो बुनियादी तौर पर सबसे बड़ी गलती है कि अपने माँ बाप और बहन भाइयों को यहाँ छोड़ के जाना। अच्छा, फिर अल्टीमेटली होता उसका ये नतीजा है कि मैंने बहुत सारे ऐसे केसेस देखे कि फिर वो जो बहन भाई छोड़ के गए थे ना, वो भी दोबारा एडमिट हो गए यहाँ पर। मुझे आप ये बताएं कि आपको यहाँ पे कोई प्रॉब्लम या कोई दिक्कत गवर्नमेंट की तरफ से है, तो वो आप हमारे टीवी के साथ से आप ये बयान कर सकते हैं। पहली बात तो ये है कि अल्लाह का बहुत शुक्र है कि गवर्नमेंट जो है कि किसी भी चीज़ों की हमें ज़रूरत नहीं है, क्योंकि ये इतना खूबसूरत गुलदस्ता है फाउंटेन हाउस कि इसमें पूरे पाकिस्तान के लोगों की मदद से ये चलता है, पूरे पाकिस्तान के लोग यहाँ पे नौकरी करने आते हैं और पूरे पाकिस्तान के मरीज़ यहाँ पे ट्रीटमेंट लेते हैं, तो ये बहुत खूबसूरत गुलदस्ता है जो पाकिस्तानियत का है। दूसरी बात, हमारे जो चेयरमैन साहब हैं अमजद साकिब साहब, उनकी ख्वाहिश है कि जिस तेज़ी से साइकेट्री के अमराज बढ़ते जा रहे हैं, नफसियाती बीमारियाँ बढ़ती जा रही हैं, तो शुरू में पंजाब के हर डिवीजनल हेडक्वार्टर में और उसके बाद पूरे पाकिस्तान के हर डिवीजनल हेडक्वार्टर में फाउंटेन हाउस जैसे इदारे होने चाहिए, और पाकिस्तानियों को मिलकर गवर्नमेंट की सपोर्ट करनी चाहिए। ये हर वक्त मांगने वाला सिलसिला है ना, इसको ख़त्म कर देना चाहिए। और आवाम को क्या मैसेज देना चाहते हैं? आवाम को मैसेज, सबसे इम्पोर्टेंट मैसेज आज के दिन के हवाले से कि आज जो है ईद कुर्बान है, और सारे मुसलमान जो ये ईद का प्रोग्राम देख रहे हैं उनको मेरी तरफ से बहुत बहुत ईद की मुबारकबाद। और वहाँ पे जो सबसे इम्पॉर्टेंट बात यह है कि जानवरों को ज़िबा करने से ज़्यादा अपनी नफसियात के वो बुराइयों को ज़िबा आज कर दें, जिसमें गीबत है, जिसमें चोरी है, जिसमें झूठ है, जिसमें हसद है, उस पर भी छुरी फेर दें आज। ये मैसेज मेरी तरफ से है। और दूसरी इम्पॉर्टेंट चीज़ जो है कि ये बात अच्छी तरह समझ लें कि साइकेट्री का नफसियाती मर्ज़ जो है वो हर उस शख्स को हो सकता है जिसके पास दिमाग हो, तो किसी को पागल ना कहें आज के बाद। डॉक्टर साहब बहुत बहुत शुक्रिया। ये सुन साढ़े नाल डॉक्टर सैयद इमरान मुर्तजा साहब,
अज का प्रोग्राम साडा बहुत वधिया गुजरिया और मेरे वालों और डॉक्टर साहब वालों देशों विदेशों च वसदे पाकिस्तानियों और फाउंटन हाउस वालों और सैवन न्यूज़ वालों ईद दियां लख लख वधाइयां। बहुत बहुत शुक्रिया।